हाय गाइस, वेलकम बैक टू दिस चैनल एंड इस वीडियो में हम हार्ट साउंड के बारे में डिस्कस करेंगे। तो इससे पहले जान लो कि हमारा हार्ट है उसकी संरचना कैसी है, एनाटॉमी कैसी है। तो हमारा हार्ट है वो 4 चैम्बर में डिवाइड रहता है, जिसमें देखिए तो ऊपर के चैम्बर है इनको बोलते हैं एट्रियम और नीचे के चैम्बर है इनको बोलते हैं वेंट्रिकल। जहाँ पे दाई ओर का जो एट्रियम और वेंट्रिकल है, जो ऊपर का और नीचे का चैम्बर है, इसके बीच में यहाँ पे एक वाल्व रहता है, उसको बोलते हैं ट्राइकस्पिड वाल्व। और वैसे ही यहाँ पे बाई ओर का ऊपर का चैम्बर है और नीचे का चैम्बर है, इसके बीच में एक वाल्व रहता है, उसको बोलते हैं माइट्रल वाल्व। तीसरा वाल्व रहता है पल्मोनिक वाल्व। तो वो यहाँ पे दाई ओर का नीचे का चैम्बर है, राइट वेंट्रिकल है, उसके बीच में और जो पल्मोनरी आर्टरी है इसके बीच में देखने को मिलता है। वैसे ही बाई ओर का नीचे का चैम्बर है, लेफ्ट वेंट्रिकल है, और जो एवोटा रहती है हमारे शरीर की सबसे बड़ी धमनी रहती है जिसमें शुद्ध खून बहता है, तो उसके बीच में एक वाल्व देखने को मिलता है, उसको बोलते हैं एवोटिक वाल्व। तो ऐसे हमारा जो हार्ट है इसके अंदर 4 चैम्बर और 4 वाल्व देखने को मिलते हैं। बात करते हैं कि नॉर्मली हमारे हृदय के अंदर जो खून है वो कैसे बहता है। यहाँ पे हमारे शरीर के ऊपर के हिस्से से और नीचे के हिस्से से जो सुपीरियर वेना केवा है और इंफीरियर वेना केवा है, उससे जो खून है, अशुद्ध खून है, वो यहाँ पे जो हमारा राइट तरफ का ऊपर का चैम्बर है, एट्रियम है, इसके अंदर आता है। देन ये जो एट्रियम रहता है इसका सिस्टोलिक फंक्शन होना, जो एट्रियम है इसका कॉन्ट्रैक्शन होना, वो ऐसे संकुचित होता है, जिसकी वजह से जो खून है वो जो एवी वाल्व रहता है, एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व रहता है, जिसमें हमने बोला ट्राइकस्पिड वाल्व है और माइट्रल वाल्व है, तो ये यहाँ पे खुल जाते हैं और जो खून है वो यहाँ पे नीचे के चैम्बर में वेंट्रिकल में आता है। इसके बाद में जो वेंट्रिकल रहते हैं, नीचे के चैम्बर रहते हैं, इनका कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होना और जो एवी वाल्व है ये बंद हो जाते हैं। देन यहाँ पे जो वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन होता है, नीचे के चैम्बर का ऐसे संकुचित होता है, तो उस दौरान जो वाल्व रहते हैं जैसे कि सेमिलुनर वाल्व है, पल्मोनिक वाल्व है और जो एवोटिक वाल्व है, ये खुल जाते हैं और जो खून है इनको यहाँ पे ये इजेक्ट करते हैं, आगे ऐसे धक्का देते हैं, पुश करते हैं। यहाँ पे जो राइट साइड का नीचे का चैम्बर है, इसका जो खून है वो फेफड़ों के अंदर, जो पल्मोनरी आर्टरी है उससे फेफड़ों के अंदर जाता है शुद्ध होने के लिए, ऑक्सीजनेटेड बनने के लिए। और जो नीचे का चैम्बर लेफ्ट तरफ का है, जो लेफ्ट वेंट्रिकल है, इसका जो खून है वो यहाँ पे एवोटिक वाल्व रहता है, जो कि एवोटा और जो नीचे का चैम्बर है लेफ्ट तरफ का, इसके बीच में था, तो वो खुल जाता है और उससे जो खून है एवोटा से हमारे शरीर के अलग अलग हिस्सों में जाता है। उसके बाद में यहाँ पे जो नीचे के चैम्बर रहते हैं उनका डायस्टोलिक फंक्शन होना, मतलब कि ये ऐसे रिलैक्स हो जाते हैं और जो सेमिलुनर वाल्व है, एवोटिक वाल्व है, ये बंद हो जाते हैं। के बाद में यहाँ पे वापस से ये जो पूरा साइकिल है इसका स्टार्ट होना। यहाँ पे हमने बोला जो राइट तरफ का नीचे का चैम्बर है, राइट वेंट्रिकल है, इससे जो खून है वो शुद्ध होने के लिए पल्मोनरी आर्टरी से फेफड़ों के अंदर जाता है। बाद में जो पल्मोनरी वेन्स है उससे जो ऑक्सीजनेटेड हुआ खून है वो यहाँ पे जो लेफ्ट तरफ का ऊपर का चैम्बर है, लेफ्ट एट्रियम है, इसके अंदर आता है। यहाँ पे लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में एक वाल्व होता है, माइट्रल वाल्व, वो खुलता है और उसके बाद में जो लेफ्ट तरफ का जो खून है वो लेफ्ट वेंट्रिकल के नीचे के चैम्बर में आता है। बाद में ये जो लेफ्ट वेंट्रिकल का खून है, ये जो एवोटिक वाल्व है ये खुले, तब एवोटिक जो एवोटा रहती है हमारे शरीर की धमनी है, ये जो खून है सभी एवोटा से हमारे शरीर के अलग अलग हिस्सों में पुश होता है और फिर से ये साइकिल स्टार्ट होता है। तो ऐसे हमारा हार्ट है ये नॉर्मली फंक्शन करता है, काम करता है। अब बात करते हैं हार्ट साउंड के बारे में। तो यहाँ पे S1 और S2 हार्ट साउंड है, ये नॉर्मल फिजियोलॉजिकल साउंड रहते हैं। तो ट्राइकस्पिड वाल्व है और माइट्रल वाल्व है, इनके बंद होने से S1 जो है ये साउंड सुनने को मिलता है, जबकि S2 है ये पल्मोनिक वाल्व है और एवोटिक वाल्व है, इनके बंद होने से सुनने को मिलता है। तो यहाँ पे आप ये साउंड सुन सकते हो, नॉर्मली हार्ट साउंड लब डब ये सुनने को मिलता है। आगे यहाँ पे तीसरा साउंड है S3 साउंड। तो ये यहाँ पे पैथोलॉजिकली और फिजियोलॉजिकली दोनों कंडीशन में देखने को मिल सकता है, आपको नॉर्मली और एबनॉर्मली देखने को मिल सकता है। जैसे नॉर्मली है वो बच्चों के अंदर देखने को मिल सकता है, एथलीट्स हैं इनके अंदर देखने को मिल सकता है, और 30 साल से कम एज वाले यंगर है इनके अंदर सुनने को मिल सकता है। पैथोलॉजिकली देखें तो ये यहाँ पे कार्डियोमायोपैथी, मतलब कि कार्डियक मसल है, जो हृदय की मांसपेशियां है इनके अंदर कुछ प्रॉब्लम है, इसकी वजह से सुनने को मिल सकता है। या जो कंस्ट्रिक्टिव पेरिकार्डियाइटिस की कंडीशन है, कंस्ट्रिक्टिव पेरिकार्डियाइटिस मतलब क्या, तो जो पेरिकार्डियम रहता है, हमारा हार्ट है, इसके आसपास का एक लेयर है पेरिकार्डियम है, तो उसका यहाँ पे वो यहाँ से थिक बन जाना, तो इसकी वजह से भी आप में यहाँ पे S3 साउंड है ये सुनने को मिल सकता है। आगे यहाँ पे बात करें तो जो एवोटिक और माइट्रल रीगर्जिटेशन का कंडीशन है, जहाँ पे ये दोनों वाल्व अच्छे से प्रॉपरली बंद न हो पाना, तो इस कंडीशन की वजह से भी आप में S3 साउंड है ये सुनने को मिल सकता है। S3 साउंड है ये यहाँ पे S2 साउंड है उसके
जस्ट बाद में सुनने को मिलता है ये यहाँ पे जो लेफ्ट तरफ का वेंट्रिकल है, जो लेफ्ट तरफ का मित्रल वाल्व है, माइट्रल वाल्व है, ये ओपन होना और उसके बाद में लेफ्ट तरफ का नीचे का चैम्बर है, इसके अंदर खून का भरना इससे उत्पन्न होता है। तो यहाँ पे S3 साउंड है वो कुछ इस तरह सुनाई पड़ता है। S3 साउंड है इसको वेंट्रिकुलर गैलोप्स बोलते हैं, जबकि जो S4 साउंड है इसको बोलते हैं एट्रियल गैलोप्स। S4 साउंड है ये यहाँ पे कब सुनने को मिलता है, तो ये यहाँ पे जो S1 है इसके जस्ट पहले सुनने को मिलता है। और ये यहाँ पे किस कंडीशन में सुनने को मिलता है, तो ये यहाँ पे जब नीचे का चैम्बर है, वेंट्रिकल है, इसकी जो दीवार है ये स्टिफ बन गई हो, उस कंडीशन के दौरान जब एट्रियम है ये खून को पुश करता है, तो उस दौरान ये सुनने को मिलता है। जो S4 साउंड है ये सुनने को मिलता है, मतलब कि जो S4 साउंड है ये एट्रियम जब डिफ़िकल्टी से पुश करता है जो वेंट्रिकल है इसके अंदर, तो उस दौरान सुनने को मिलता है। तो ये लेफ्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रॉफी की कंडीशन है, इसमें सुनाई पड़ता है। देन एवोटिक स्टेनोसिस की कंडीशन है, जहाँ पे जो एवोटिक वाल्व है ये ऐसे नैरो बन जाना, ये यहाँ पे प्रॉपरली खुल नहीं पाता, तो उस कंडीशन के दौरान ये सुनने को मिलता है। S4 साउंड है ये। जो S4 साउंड है वो कुछ इस तरह सुनाई पड़ता है। जो S1 और S2 है, लब डब, ये साउंड आती है तो इनको बोलते हैं नॉर्मल साउंड। इसके अलावा जितने भी साउंड है इनको बोलते हैं हार्ट मर्मर साउंड, मतलब कि एबनॉर्मल साउंड है इनको बोलते हैं मर्मर साउंड। अब बात करते हैं जो वाल्व रहते हैं, हमने बोला जो 4 वाल्व देखने को मिलते हैं हमारे हार्ट के अंदर, तो उनका प्रॉपरली बंद होना या वो ऐसे प्रॉपरली खुल नहीं पाते, उनकी वजह से जो एबनॉर्मल साउंड आते हैं इनके बारे में। तो इसमें पहला है माइट्रल वाल्व रिगर्गिटेशन। ये ज़्यादातर देखने को मिलने वाला वाल्वुलर डिसीज है। तो यहाँ पे क्या रहता है, हमने आगे बोला जो लेफ्ट तरफ का जो बाई ओर का ऊपर का चैम्बर है और नीचे का चैम्बर है, इनके बीच में एक वाल्व रहता है, इनको बोलते हैं माइट्रल वाल्व। तो माइट्रल वाल्व है इसका यहाँ पे ये प्रॉपरली अच्छे से बंद न हो पाना, डजंट क्लोज कंप्लीटली। तो इसकी वजह से क्या होगा कि जो खून है ये यहाँ पे वापिस जो वाल्व है इससे जो ऊपर का चैम्बर है, लेफ्ट तरफ का ऊपर का चैम्बर है, इसके अंदर जाना, इसका बैकवर्ड फ्लो होना। तो इसकी वजह से जो साउंड आता है तो ये यहाँ पे कुछ इस तरह सुनाई पड़ता है। जो माइट्रल वाल्व रिगर्गिटेशन की कंडीशन है इसके अंदर। आगे की वाल्वुलर डिसीज की कंडीशन है माइट्रल स्टेनोसिस। स्टेनोसिस मतलब कि नैरोइंग, ऐसा संकीर्ण बन जाना, जो वाल्व है वो प्रॉपर तरीके से अच्छे से खुल नहीं पाता। तो इसकी वजह से जो खून है वो हृदय के अंदर ऐसे बिल्डअप होना, इसकी वजह से क्या रहेगा कि जो फेफड़ा है इसके अंदर भी पानी का भरना। जो माइट्रल स्टेनोसिस की कंडीशन है ये यहाँ पे ज़्यादातर देखने को मिलती है जो रूमेटिक फीवर है इसकी वजह से। यहाँ पे जो ऊपर का चैम्बर है इसका ऐसे स्वेल बन जाना, ये ऐसे फूल जाना, इसके अंदर प्रेशर बिल्डअप होना, और इसकी वजह से जो लंग्स रहते हैं, फेफड़े रहते हैं, इनके अंदर पल्मोनरी इडिमा की कंडीशन रहना, जो माइट्रल स्टेनोसिस की कंडीशन है इसकी वजह से। पल्मोनरी इडिमा की कंडीशन है इसके अंदर फेफड़ों के अंदर प्रवाही का बढ़ना, फ्लूइड बिल्डअप होना। जो माइट्रल स्टेनोसिस की कंडीशन है इसके अंदर जो साउंड आता है वो कुछ इस तरह सुनाई पड़ता है। देन आगे की कंडीशन है यहाँ पे ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। तो ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन ये यहाँ पे जो ट्राइकस्पिड वाल्व है ये प्रॉपर तरीके से अच्छे से बंद न हो पाना, इसकी वजह से देखने को मिलता है, जिसकी वजह से जो खून है जो राइट तरफ का नीचे का चैम्बर है, वेंट्रिकल है, इसका जो खून है ये जो राइट तरफ का ऊपर का चैम्बर है, एट्रियम है, इसके अंदर बैकवर्ड होना, वो ऐसे ऊपर की ओर जाना। इसकी वजह से क्या रहता है कि जो नीचे का चैम्बर है, राइट तरफ का नीचे का चैम्बर है, दाई ओर का नीचे का चैम्बर है, इसका यहाँ पे साइज बढ़ना, क्योंकि ये ज्यादा पंपिंग करता है। तो जो ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन की कंडीशन है इसके अंदर जो हार्ट साउंड आता है वो कुछ इस तरह सुनाई पड़ता है।
आगे की डिसीज की कंडीशन है एवोटिक रीगर्जिटेशन। तो एवोटिक वाल्व है ये यहाँ पे कंप्लीटली क्लोज ना होना, अच्छे से टाइटली क्लोज ना होना। जो एवोटिक वाल्व है ये देखने को मिलता है हमें जो नीचे का चैम्बर है, लेफ्ट तरफ का वेंट्रिकल है इसके और जो एवोटा है इसके बीच में, तो यहाँ पे ये अच्छे से बंद न हो पाना, जिसकी वजह से जो खून है जो नीचे का चैम्बर है, लेफ्ट तरफ का लेफ्ट वेंट्रिकल है, इसके अंदर वापिस आना, और इसकी वजह से हमारे शरीर को अच्छे से खून सप्लाई नहीं मिलता, और इसकी वजह से जो लेफ्ट वेंट्रिकल है इसको ज़्यादा पंपिंग करना पड़ता है खून है उसको हमारे शरीर में पहुंचाने के लिए। क्योंकि जो नीचे का चैम्बर है, लेफ्ट वेंट्रिकल है, ये यहाँ पे मेन पंपिंग चैम्बर है, तो इसकी वजह से ये लंबे समय तक ऐसा चलता है, तो इसकी वजह से हार्ट फेलियर की कंडीशन रह सकती है। यहाँ पे एवोटिक रीगर्जिटेशन की कंडीशन है, इसको एवोटिक इनसफिशिएंसी भी बोलते हैं, वैसे ही रहता है। ट्राइकस्पिड रीगर्जिटेशन तो उसको ट्राइकस्पिड इनसफिशिएंसी बोलते हैं। देन माइट्रल रीगर्जिटेशन का कंडीशन है तो उसको माइट्रल इनसफिशिएंसी बोलते हैं। यहाँ पे जो एवोटिक रीगर्जिटेशन की कंडीशन है इसके अंदर जो सुनाई पड़ने वाला आवाज़ है वो कुछ इस तरह सुनाई पड़ता है। देन आगे की डिसीज की कंडीशन है एवोटिक स्टेनोसिस। जो एवोटिक वाल्व है ये इसका संकीर्ण होना, नैरो बनना, अच्छे से वो ओपन नहीं हो पाना, अच्छे से वो ऐसे खुल नहीं पाना, और यहाँ पे एवोटिक स्टेनोसिस की कंडीशन है ये इस वजह से देखने को मिलता है। तो यहाँ पे ज़्यादातर ये कैल्शियम डिपोजिट होता है जो वाल्व है इसके अंदर, इसकी वजह से देखने को मिलता है। इसको कैल्सिफाइड एवोटिक स्टेनोसिस भी बोलते हैं। ये जो कंडीशन जो कैल्शियम बिल्डअप होता है इसको। यहाँ पे एवोटिक स्टेनोसिस की कंडीशन है, इसके अंदर जो आवाज़ आती है, जो हार्ट साउंड है वो कुछ इस तरह सुनाई पड़ता है। देन आगे की डिसीज की कंडीशन है VSD, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। तो ये कंजेनाइटल बीमारी है, जन्मजात होने वाली बीमारी है, बर्थ डिफेक्ट है, जहाँ पे नीचे के दो वेंट्रिकल रहते हैं उनके बीच का जो पर्दा है, सेप्टम है, जो दीवार है, इसके बीच में होल रहना। तो ये जो कंजेनाइटल बीमारी है इसके अंदर कुछ इस तरह आवाज़ आती है। आगे की डिसीज की कंडीशन है यहाँ पे ASD, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट। तो ये भी एक बर्थ डिफेक्ट है जहाँ पे जो एट्रियम, जो ऊपर के दो चैम्बर रहते हैं, इनके बीच में होल देखने को मिलता है। इसकी वजह से भी यहाँ पे कुछ इस तरह आवाज़ आती है। देन आगे की कंडीशन है यहाँ पे HOCM, हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी। तो इस कंडीशन में क्या रहता है, यहाँ पे जो हमारे हार्ट के मसल्स है ये ऐसे थिक बन जाना, एबनॉर्मली थिक बन जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा हार्ट है उसको पंप करने में दिक्कत रहती है। तो इस कंडीशन की वजह से आपको कुछ इस तरह हार्ट साउंड सुनने को मिल सकता है। देन आगे की डिसीज की कंडीशन है पैटर्न डक्टस आर्टेरियोसस। तो यहाँ पे क्या रहता है, ये जन्म से ही होने वाली एक बीमारी है जहाँ पे जो डक्टस आर्टेरियोसस एक रास्ता होता है, जो हमारा एवोटा है और पल्मोनरी आर्टरी है, इसके बीच में एक रास्ता बन जाता है जब यहाँ पे बेबी वॉर्म में होता है उस दौरान। तो ये एक ऐसे ब्लड फ्लो का सिस्टम है, जन्म के बाद में ये क्लोज हो जाता है, लेकिन ये ऐसे खुला ही रहता है, तो उसको बोलते हैं पैटर्न डक्टस आर्टेरियोसस। इसकी वजह से यहाँ पे कुछ इस तरह आपको हार्ट साउंड सुनाई पड़ता है। तो ऐसी अलग अलग कंडीशन है इनके अंदर, जो हार्ट साउंड है वो कुछ इस तरह अलग अलग सुनाई पड़ते हैं। तो आई होप आपको इस वीडियो से कुछ जानने को मिला होगा। थैंक यू।